अंधेरी रात थी, बिजली गुल, पूरा मोहल्ला सन्नाटे में डूबा था। कविता छत से नीचे उतर रही थी जब उसे सीढ़ियों पर कोई बैठा दिखा, सफेद साड़ी में। उसने पूछा, कौन है? जवाब आया, मैं तो यहीं रहती हूं। तुम कौन हो? कविता चौंकी, बोली, ये मेरा घर है। वो मुस्कुराई, अब नहीं, अब तेरा वक्त खत्म हुआ। नीचे पहुंची, पूरा घर खाली था, जैसे कभी कोई रहा ही नहीं, सिवाय उस औरत के भी थे।